हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। आज ये विंडो एसी की सर्विस करते हैं। ये इन्वर्टर एसी है। इसका टॉप खोल लेते हैं। ये पीसीबी देखिए लगी हुई है। अब इसको पन्नी से ढक लेते हैं क्योंकि ये इन्वर्टर पीसीबी है, इसलिए इसको जेट पंप से सर्विस करते हैं। काफ़ी गंदी मशीन है, कैरियर की है, 1.5 टन मशीन है ये।